अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू डॉक्टर साइमिस क्लिनिक। यूनिक सिम्टम्स के सिलसिले में आज नेक्स्ट वीडियो है। आज की जो मेडिसिन है जिसकी यूनिक सिम्टम्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो डलका मारा है। डलका मारा बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत डिटेल्ड वीडियो मांगती है। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट ज़रूर अभी यूनिक सिम्टम्स की तरफ आएंगे। 5 जो है इस यूनिक सिम्टम्स हैं वो आपको आती हो तो आप एकदम डायग्नोज कर लेंगे कि कौन सी डिज़ीज़ के लिए आपको डलका मारा यूज़ करनी है। जो फर्स्ट ऑफ ऑल जिसकी फर्स्ट यूनिक सिम्टम वो ये है वेदर ऑफ चेंज। आपको कोई भी बीमारी है, कुछ भी है, लेकिन वेदर ऑफ चेंज, जैसे ही मौसम बदलता है, सर्दी से गर्मी में आता है या गर्मी से सर्दी में आता है, मौसम बदलने की वजह से आप अगर बीमार पड़ जाएं, आपका गला ख़राब हो, आपको फीवर हो, आपको लूज़ मोशन आ जाए, आपका पेट ख़राब हो जाए, कोई भी आपको बीमारी अगर आती है जिसका रीज़न जो है वो वेदर ऑफ चेंज है, यानी कि आप लाहौर में गर्मी से मरी में चले गए तो एकदम आपको डायरिया हो जाता है या एकदम आपको फीवर या कंजेशन या कॉफ आ जाती है, रेस्पिरेशन का मसला हो जाता है, तो डलका मारा बेहतरीन मेडिसिन है। इसको आपको 30 में लेना है, सुबह दोपहर शाम लेना है। ज़्यादा तबीयत ख़राब होने की सूरत में आप इसको 30 में हर घंटे बाद भी ले सकते हैं। और फ्यू डोजेज़ के बाद वेदर चेंज की वजह से जो भी कॉम्प्लिकेशंस आपके अंदर, जो भी सिम्टम्स, जो भी डिज़ीज़ आ रही है वो ठीक हो जाएगी। सेंसिटिविटी होती है ड्यू टू वेदर चेंज, ठीक है। जो बंदा बहुत सेंसिटिव होता है उसको वेदर चेंज पे अफेक्ट होता ही होता है। वैसे तो ये हमारी ट्यूबरक्लोनियम की भी बहुत अच्छी मेडिसिन है कि उसको वेदर चेंज अफेक्ट करता है, लेकिन जब वेदर चेंज आपको अफेक्ट करे, नॉर्मली आपको वेदर चेंज की वजह से आम बीमारियां हो जाएं, तो डलका मारा बहुत अच्छा काम करेगी। जो इसकी नेक्स्ट सेकंड सिम्टम है वो ये है कि पेशेंट को बहुत लॉन्ग कॉफ आती है। उसकी जो खांसी होती है बहुत लंबा वो खांसता है, वो इतना शदीद खांसता है। उसका ये होता है कि मेरे अंदर कहीं बलगम फंसा हुआ है और मैं शदीद खांस के वो बलगम जो है उसको बाहर निकाल लूँ। बलगम को बाहर निकालने के लिए वो बहुत शदीद और लंबा खांसी करता है। जो लॉन्ग कॉफ है उसमें इसका बहुत अच्छा काम है। ऐसी कंडीशन में आपको 200 में दीजिए, डेली दीजिए, बहुत अच्छा काम करेगी। इसकी जो थर्ड सिम्टम है वो पैरालिसिस पे है। अगर आपको पैरालिसिस हुआ है और जिसकी वजह सर्दी है, कोल्ड एंड डंप, सर्दी की वजह से अगर आपको पैरालिसिस हो गया है तो इस पैरालिसिस की डलका मारा बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको आपने 200 में देना है, डेली देना है, और विद द पैसेज ऑफ द टाइम थोड़े ही अरसे में आपका पैरालिसिस ठीक होने लगेगा। अगर आपको पैरालिसिस हुआ है ड्यू टू योर हाई ब्लड प्रेशर या किसी और रीज़न की वजह से, देन डलका मारा बिल्कुल काम नहीं करेगी। डलका मारा सिर्फ तभी काम करेगी जब शदीद सर्दी की वजह से आपको पैरालिसिस हो गया। इसकी जो नेक्स्ट सिम्टम है पीरियड्स पे, फीमेल सिम्टम है। जब फीमेल को पीरियड्स आने से पहले मुंह पे दाने बनने लगें और जैसे ही पीरियड्स ख़त्म हो जाए और वो दाने ठीक हो जाएं तो आपकी मेडिसिन डलका मारा है। यानी कि जब पेशेंट, वैसे तो जो बच्चियां हैं उनके मुंह पे अक्सर दाने बनते रहते हैं, लेकिन उसको नोटिस कीजिए। अगर दाने आपको पीरियड्स आने से कुछ अर्सा पहले होते हैं, कुछ दिन पहले होते हैं, तो उसके बाद जैसे ही आपके पीरियड्स जाते हैं तो वो चले जाते हैं, तो इट्स मीन के यू नीड डलका मारा। देन यू हैव टू यूज़ डलका मारा 200 डेली या ट्वाइस ए वीक। नेक्स्ट इसकी जो सिम्टम है कि पेशेंट जिस वक्त सुबह सवेरे सो के उठता है, उठ के वो खड़ा होता है तो उसको अचानक एक चक्कर आता है, और अचानक चक्कर आने की वजह से वो नीचे गिर जाता है, और नीचे गिर के वो कांपने लगता है। अगर इस तरह की सिम्टम है कि अगर पेशेंट अचानक सुबह सवेरे उठा है, खड़ा हुआ है और उसको अचानक एक चक्कर आया और गिर के कांपने लगा, तो आपको डलका मारा आपके पास होगी। 30 में दीजिए, थोड़ी आधे घंटे बाद रिपीट कीजिए जब तक वो बेहतर नहीं हो जाता। उसके बाद उसका फर्दर आप एग्जामिनेशन कीजिए, फर्दर उसके टेस्ट कीजिए कि आया इसका जो चक्कर था वो एक नॉर्मल रूटीन में था या किसी क्रॉनिक डिजीज़ का वो एक आपको साइन दे रहा था। उसकी मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन करें। लेकिन इन केस ऑफ इमरजेंसी आपके पास अगर डलका मारा हो और पेशेंट सुबह उठ के खड़ा हुआ हो और धड़म से गिर गया हो तो आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपको जस्ट डलका मारा निकालनी है। 30 में 5 उसके ड्रॉप्स डाल के दीजिए थोड़े से पानी में, तो वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो ये जो मैंने आपको यूनिक सिम्टम्स बताई हैं, ये अगर आपको याद होगी तो आपको
जल का मारा का इंतखाब करने में बहुत आसानी होगी। आई होप सो कि आपको ये वीडियो, छोटा सा वीडियो, इन्फॉर्मेशन से भरा हुआ लगेगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आपको पता है कि आपको क्या करना है। मैं रोज़ कहती हूँ, हर वीडियो में कहती हूँ सब्सक्राइब कर लो, पर बहुत माशाल्लाह से आप ढीठ हो। डेली मेरी वीडियो बहुत सारे लोग देखते हैं लेकिन एक भी सब्सक्राइब नहीं करता है। चलें ठीक है, मैं भी हिम्मत नहीं हारूंगी, कोशिश करते रहेंगे। इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो, नई मेडिसिन के लिए साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।